पुलिस अखिरे धूली अभिनव उपाय चलता कप सिरप चोरा चालाण। कटकरू बरगड़ जिला को हार्वेस्टर गाड़ी बॉक्स रे चोरा कप सिरप चालाण होता बेले मजिस्ट्रेट को उपस्थित में माडी बसला अतबेरा थाना पुलिस। अतबेरा थाना पत्रापाली शिव मंदिर में छकी रही पुलिस। आउ घटनास्थल में हार्वेस्टर गाड़ी पहुंचला परे पुलिस गाड़ी अटकाई करथिला छानबीन। तदंत पर गाड़ी बॉक्स रु बाहरी लक्ष लक्ष टंकार 1440 बोतल कप सिरप। ए चोरा कारबार घटन पुलिस गुरखापालिकार जितेन्द्र मेंटाली और कुतपालिकार निरंजन त्रिपाठी को गिरफ्त कर हार्वेस्टर गाड़ी जबत होइछि। खूब शीघ्र गिरफ्त हेब कप सिरप चोर कारबार मुख्य किंगपिन को जबत हेब सबु संपत्ति बोली बरगड़ एसपी कहछन्ती। बर्तमान रेट तो प्रतिदिन चली से मैंने कौन करना तरीका बजाऊँ गतकाली खबर मिलला गोटे ट्रैक्टर विनेक्स आणुचरी बोली खबर पाई आईआईसी अताबिर खबर दिया आईआईसी अताबिर और स्टाफ सहित एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट और गवर्नमेंट विटनेस रेड करते से जो गोटे कुबाटो हार्वेस्टर सहित दुटा लोक धरा पड़ते गोटे हूँ जितेन्द्र अंडाली आ गोटे निरंजन त्रिपाठी ये दी जन से ट्रैक्टर थे धरला बेलू 12 कार्टून मिलला से टोटाल था 1440 बोतल कोरेक्स। तेणु से सब जबत कराई दिजन को अरेस्ट कराई सीजर आज पर एनडीपीएस एक्ट रे मजिस्ट्रेट आगे गवर्नमेंट डिविजन आगे सर्च चली बर्तमान से दिजन को कोर्ट में प्रोड्यूस कर। बरगड़ सचित दास रिपोर्ट।